मैं हूँ पालक, आयन से भरा हुआ। मैं पॉपाई का असली बॉस हूँ। जंप टू, मैं हूँ खीरा भाई। मैं हूँ ठंडक की रजाई, गर्मी में करता हूँ ठंडी ठंडी बलाई। और अर्ली, मैं हूँ ब्रोकली, विदेशी स्टाइल में देसी दम, इम्यूनिटी बनाओ में हरद। मैं हूँ फूल गोभी, गोल मटोल और फाइबर में हीरो, पे को कर दूं जीरो से जेब्रा। मैं हूँ बैंगन, मुझे मत हल्के में लेना, भर्त में रखा के सब कहते हैं वाह वाह बैंगन। मैं हूँ सलाद पत्ता, हर पत्ते में फिटनेस का रहस्य छिपा है। हेल्थ वाला सुपरस्टार मैं ही बना हूँ।